अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक है, मैं हूं जहांगीर, मेरे साथ है जहांगीर, हमजा और आलमगीर, और आप देख रहे हैं हमारा चैनल पाकिस्तान रिएक्ट्स 2। तो कैसे हैं आप सब? ठीक है, आप सबको मेरा प्यारा सलाम। और आज जबरदस्त किस्म की वीडियो लेके जी ट्रेन 18 का जो है नया ट्रायल आया है जी। और ये 15 दिसंबर को जो है इसका जो है ना लॉन्च होने वाला है। 15 दिसंबर को ये जो है ना आप इसके ऊपर सफर कर सकेंगे। और हमें आपने जरूर बताना है कि किस किस ने इस ट्रेन के ऊपर सफर किया है। ठीक है जी, क्योंकि और किसने नहीं किया तो जाहिर बात है सारी दुनिया ने कहना नहीं है। किस किस ने किया है इसने जरूर बताना है कि ठीक है 15 दिसंबर के बाद। ठीक है, तो इसलिए हम देखने वाले हैं जी, इसका ट्रायल देखने वाले हैं। थोड़ा सा चलते ही हुए देखेंगे यार कैसी लगती है, प्यारी लगेगी बहुत ज्यादा। तो जब फर्स्ट टाइम मैंने देखा था ना इसका कंप्यूटराइज जो उन्होंने दिखाया था, तो अब इसे शेप मैंने देखी, मैं कहा ऐसे वो अब चले अब इस ट्रेन की खुशी में जो है सबसे पहले सब्सक्राइब करें। और साथ पहले और पहले हमने देखा यार 80% लोग जो ऐसे होते हैं जो उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया होता। और 13% लोग ऐसे हैं जिन्होंने सब्सक्राइब किया, वो वीडियोस देखते हैं हमारी। और 83% ऐसे हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। चलेंगे वो भी सब्सक्राइब कर लें। तो लेट्स स्टार्ट। हो जा स्टार्ट। नमस्कार दोस्तों, स्वदेश भारत में आपका स्वागत है। अच्छा, इनका नाम है स्वदेश भारत। में देख रहा था क्या नाम है। इनके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ये जो स्क्रीन पे आप वीडियो देख रहे हैं, ये ट्री 18 ट्रेन है। आपको इसके बारे में बहुत पता होगा, आपने बहुत सारे इसके बारे में जानकारी ली होगी कि इसमें लोकोमोटिव यूज नहीं होता, इसमें एक्सेलरेशन की मदद से इसको चलाया जाता है। उसका एक्सेलरेशन बहुत ही बेहतर होता है। इसमें सारे कोचेस जो होते हैं वो खुद पर निर्भर होते हैं। तो हम इसमें आज इसकी जानकारी की बात नहीं करेंगे दोस्तों। जो स्क्रीन में आप वीडियो देख रहे हैं, तो मैंने यूट्यूब से काफी सारी वीडियो देखी, तो मुझे लगा कि क्यों ना वीडियो शेयर करूँ, क्योंकि दोस्तों ये मेड इन इंडिया ट्रेन है। और इसके दोस्तों जो 70% जो इसके पार्ट्स बनाए गए हैं वो मेड इन इंडिया है, मेक इन इंडिया के थ्रू बनाया गया है। दोस्तों हमारे भारत में रेलवे का ये नया चेहरा शुरू होने वाला है, जिसमें दोस्तों हमारी रेलवे जो है पहले से बेहतर दिखाई दे रही है। दोस्तों स्वदेशी ट्रेन होने के कारण स्वदेश भारत ने भी इसको प्रमोट किया है। दोस्तों ये ट्रेन शताब्दी ट्रेन को रिप्लेस करेंगी। सबसे पहले जो ट्रेन रिप्लेस होगी वो दोस्तों जो है दिल्ली भोपाल शताब्दी है, उसकी जगह दोस्तों ये ट्रेन रिप्लेस होगी। अगर दोस्तों अगर आपके वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो का बहुत खूबसूरत है। मैंने बुलेट ट्रेन बुलेट है ना, ये बुलेट है। बुलेट ट्रेन लगती है मेरे देखा तो बुलेट ट्रेन। अच्छा, वो मुझे ये भी देखा कि 180 तक जाती है जी। ट्रायल में जो है ना 180 तक गई है ये। अच्छा, खूबसूरत बहुत ज्यादा है अंदर से, है ना। ओल्ड वर्जन अभी हमारे यहाँ खैबर में चल रही है, आप देखिए नेट पे जाके। अच्छा, इसमें स्लीपिंग क्लास भी है, स्लीपर क्लास भी होती है। मेरे ख्याल से नहीं है, अभी तक तो कोई भी नहीं है। वॉशरूम भी होंगे अंदर यार, बड़ा प्यारा लगा। वॉशरूम तो हो गया, लेकिन ये स्लीपिंग वैसे होना चाहिए था एक। क्या यार, एसी कोच की तरह होता है, एसी कोच की तरह होता है। तो होना चाहिए था। एयर कंडीशन बस जो होती है ना, उसकी बात कर रहे हैं। ये भी कोचेज हैं सारे। ट्रेन के साथ जो कैबिन होते हैं उनकी कोचेज होती है। अच्छा, पहले आगे की या पीछे जा रही है? ये दोनों तरफ से होगा मेरे ख्याल से, वो वाली है ना। हाँ, आगे से मुड़ना नहीं पड़ेगा उसको, है ना। हाँ वैसे ये जबरदस्त है यार, वरना प्लेटफॉर्म पहले मुड़ने की 10-15 घंटा वो जंक्शन के ऊपर जाके गोल चक्कर घूम गया होगा। अब जिधर मर्जी यार, क्या दो इंजन लगे हुए हैं। दो इस तरफ को मुड़ के बैठेंगे, दोस्तों चेयर को आप 4 का भी बना सकते हैं। काबला भी लगा सकते हैं, वो तो जोर लगाया, वो तो जोर नहीं, मैंने देखा वो 4 का सीट को ऐसे घुमा के 4 का भी बना सकते हैं। पहले वीडियो में देखा है बाकी। अगर आप फ्रेंड है या फिर फैमिली आपकी, दोबारा एक्शन देना चाहिए उसके लिए, है ना। दे दो दोबारा फिर चलाएंगे आगे की तरह, है ना। कोई वीडियो बार बार तो नहीं आगे पीछे जा। ये भी हो सकता है। वैसे ट्रेन बहुत खूबसूरत है। हाँ भाई,
और मैं पैसा लगाया है और एक्सीडेंट नहीं हुई है। सीधा हो गया मार गई थी बस्ती जा रही है ऐसी ट्रेन देखने तो मस्ती चढ़ेगी। फिर भी चली जाएगी। टिकट कितनी होगी इसकी? नहीं जी, मुझे पता लग गया है कि आगे से जो है ना यही वहीं पे आगे रुकी और वहीं से वापस जाएगी। इसका मतलब है कि भाई ने जो है ना पूरी जो है ना वीडियो जो है ना बार बार वही चलाई हुई है। लेकिन अगर हम इस वीडियो की बात करें तो वाकई में बड़ी शानदार थी और ट्रेन की अपनी ही लुक है। ठीक है, एक जबरदस्त किस्म की ट्रेन चली बनाई तो हुई नहीं है। है इतना, अब हम पता नहीं ऐसी भाई ट्रेन ने आज इसने वीडियो ढूंढी है। तो चलती भी नहीं दिखा नहीं दो ट्रेन कोई। अभी चल के अभी इतनी और आपको क्या दिखाना था, आपको दिखाना अगर तेज चलती तो क्या आप उसके साथ आपको वो पूरा बंदा दिखाता कि तेजी से जा रही है, आपको अंदर से आती नजर गाड़ी में बैठ आती के कैमरा ठीक है। खोल के चल। तो ये तो जितनी हमें अगर हो सकता था हमें उन्होंने बड़ी शानदार वीडियो बनाई है और ट्रेन को हमें उन्होंने हमें बाहर से और रात के टाइम का जो है ना व्यू लेने से ये फायदा हुआ है कि ट्रेन के अंदर से हमें हर चीज नजर आ गई है और ट्रेन अंदर से बड़ी शानदार है। जब पब्लिक के लिए ओपन होगी तब जाके वो अंदर से लोग वीलॉग हाँ, व्लॉग जब बनाएंगे फिर उसके ऊपर दोबारा रिएक्शन देंगे जब ओपन हो जाएगी। इनके जब लोग चैनल को अंदर लाजमी जाएंगे। सब्सक्राइब करें। इन्होंने हाँ। वीडियो बनाते इन्होंने खुद बनाई है जाके। इनका चैनल का नाम था भारत नमस्ते भारत बनी ऐसे का नाम था। आप बता दें चैनल का नाम हाँ, क्या है? मुश्किल सा नाम है। ठीक है, तो क्योंकि हिंदी में लिखा हुआ है तो इसलिए यार आपने बड़ा हमें जरूर मुश्किल है बताना। हिंदी में, गड़बड़ सारी है। हाँ, सारे लफ्ज जो हमें है ऐसा ना लग रहा है जैसे एक वो- जैसे लगते हैं सारे। उर्दू की भी ऐसे लगता होगा जैसे एक जैसे। हो सकता है। तो ओवरऑल जो है ना ये वीडियो और ये ट्रेन बड़ी शानदार थी और इस ट्रेन की हम जितनी भी तारीफ करें काफी अरसे से हम देख रहे हैं और इसके आने का इंतजार भी है जब ये वैसे एक बात है, चलेगी। हिंदी और आपने जरूर बताना है कि यार ये कैसा शाहकार था और कैसा ये लाजवाब हिंदी किस्म का ये तोहफा मेरे आपको मिला है। हिंदी सीखनी चाहिए वैसे, हिंदी सीखने का मन कर रहा है। मेरे समझ friend जाएगा। था, उसको आती थी क्योंकि वो यूएई से हो गया था ना तो उसे वहाँ पे यही पढ़ाई जाती थी। लिख भी लेता था वो, अच्छी तरह लिख लेता वो था। सीख लेता, पागल हमें भी सिखा देता मैं उसे मेरा नाम लिखना सिखाया था मुझे बाकी। भूल गया तुझे? ले जी, वो यहाँ बहरहाल पे भी लिख सकते हैं, अगर Google पे भी। हम ओवरऑल देखें ना तो वाकई में बड़े जबरदस्त ये वीडियो थी और इसमें जो जो चीजें दिखाई गई हैं अंदर बड़ा खूबसूरत सा जो है ना अंदर जो है ना कोचेस बनी हुई हैं और आपने ये बताना है कि इसके अंदर स्लीपर क्लास है कि नहीं है, कि अगर जिसका दिल कर रहा है कि वो लेट के सो के जाना चाहता है, क्योंकि वैसे तो हमें कोचेज में कुछ नजर नहीं है स्लीपर क्लास। लेकिन अगर आपको वो इस बारे में इल्म है तो आप जरूर बताइएगा। और जो ट्रेन है उसका फ्रंट बड़ा खूबसूरत है, बुलेट ट्रेन जैसा है। 180 की स्पीड तक ट्रायल में इन्होंने भगाया भी है, तो इसका मतलब है कि ट्रेन बहुत लाजवाब है और बड़ी बुलेट तेजी से ट्रेन है आपका जो है ना सफर फौरन ही खत्म हो जाएगा। और अगर बड़े ये- आराम से हम्म। बड़ा यानी कि पुरस्कून माहौल में, सही बात है। बिल्कुल जबरदस्त माहौल होगा। जाने से पहले आपसे कहेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। कीप वॉचिंग पाकिस्तान रिएक्ट्स 2।